Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज राज्य में आहरी 24 घंटा लगी रही वर्षा काली बढ़ वर्षार परिमाण यह सब जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग जाना संपूर्ण अपडेट कौन सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था तेज दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रही आसंता काली ठारू वर्षार आहरी बढ़िब बोली पाणीपाग विभाग कही तेज राज्यर विभिन्न स्थान में जारी रही वर्षा आज सुंदरगढ़ समेत गोटे दुईटी जिला को छाड़देले बाकी समस्त जिले में स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा संभावना रही आगामी 24 घंटा पर्यंत विभिन्न स्थान में वर्षा हो पारे तेज यह सहित आगामी 3 घंटा टून सिटी सहित 9 जिला को येलो वार्निंग जारी कर कलाहांडी कंधमाल गंजाम गजपति नयगढ़ खोर्धा कटक पुरी रायगड़ा आदि जिला को वार्निंग जारी होছে तेज आसंता 3 घंटा वर्षा नहीं सतर्क रहा परामर्श दी जाए सेपरि आसंता काली भी किसी स्थान में वर्षा हो आज भी राज्य में मेघुआ पाग सहित वर्षा लगी रही आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते तेज दिन सारा पाग भल थे भी राति पुणी बढ़ वर्षा अन्यपक्ष राज्य में लगाण वर्षा सांगक कोहला पाग जो जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़े सेपटे गतकाली राज्य में जारी होती वर्षा बर्तमान सुधा मिलता सूचना अनुसार खौदा टांगी में सर्वाधिक 74 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होपरि कलाहांडी में जहाँकि कोकोसर 65 नवरंगपुर डाबुगाँ में 62 कोसागमुड़ा 58.6 कलाहांडी जूनागढ़ में 53 भवानीपाटना में 46.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होছে अन्यपटे 27 पुणी एक लघुचाप तेज लघुचाप जनित अदिनिया वर्षा चाषीर दुख को द्विगुणित कर वर्षा को नहीं एवं चाषी छानिया अमर समय वर्षा जो कोबी मटर छुई मूला भली परिबा नष्ट होलानी एभली वर्षा आगक लगी रहिले परिबा चाषी बेस क्षति सहिबे दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचाप प्रभाव राज्य में वर्षा जारी रही आसंता काली पुणी वर्षा बढ़िया नहीं सूचना रही आज झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ जिला को छाड़देले बाकी समस्त जिले में स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा होवर संभावना रही भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती आज यही सूचना देते।